और ये मेरे इधर सांप बोल रहा था भाई इसको यार। भाई कैमरे में कुछ दिख रहा है आप? वाइट वाइट से यार, वो ये क्या चीज़ है ये? भाई यार क्या चीज़ है? भाई साथ में उधर था यार। तो भाई ऑलराइट गाइस, तो क्या हाल चाल है? तो आज हम आपको बताने वाले हैं कि जो 12 बजे रात को आवाज़ आ रही थी उसके बारे में हम आज छानबीन करने जाएंगे। आपको बताएंगे कि क्या आवाज़ आ रही थी क्या नहीं। हम चारों तरफ घूमेंगे और आपको बताएंगे। और ये हमारे जो लाट है उनको हम ले चुके हैं, अब चलते हैं छानबीन करने। तो गाइस ये रहा, ये अपना रूम है ये, और इनकी पिछवाड़ी जो है वो इधर है। और आवाज़ जो रात को इधर ही से आ रहा था, इधर से जंगल है, इधर काफ़ी देख सकते हैं आप झाड़ी। तो पता नहीं ये आवाज़ पता नहीं कहाँ से आ रहा था वो जो रात में। और ये मेरे ओ गाइस इधर सांप बोल रहा था भाई इसको यार, मैं स्नैक बोल रहा था। तो काफ़ी हम लोग छानबीन कर चुके हैं, लेकिन हमें अभी तक कुछ नहीं पता चला है कि रात में क्या आवाज़ें आ रही थी। और आपको बताएंगे कि कुछ बस मतलब कुछ जानवर है जैसे दिखी आ रही है, बहुत सारे जानवर, क्योंकि काफ़ी जंगल है एरिया ना, बहुत जंगल है यार। मैं आपको मैप दिखाता हूँ कितनी जंगल है। और राइट गाइस, तो हम लोग अभी काफ़ी थक चुके हैं और अभी तक हमें कुछ भी नहीं मिला है। हम पूरे जंगल को छान मारे, पूरे नहीं मतलब पास ही पास पे जाके छानबीन मारे, तब भी कुछ हमें दिखा नहीं। पता नहीं और रात में जो आवाज़ आ रही थी क्या है गाइस, हमें अभी तक पता नहीं चला है। और या फिर गोस्ट हो सकता है, मतलब भूत ऊत या फिर जानवर। आपको आज कर रात हम छानबीन करेंगे। आज कर रात अगर वो आवाज़ आएगी तो हम आपको बताएंगे बाहर कल कर। ऑलराइट, तो इससे आगे से गाइस, तो हम लोग अभी रात हो चुके हैं और अभी हम लोग छानबीन करने की अपनी चालू करते हैं। तो सबसे पहले अपनी सेफ्टी ले लेते हैं, तो चलते हैं हम अपनी मिशन पे जो है जंगल को छानबीन करना। तो जंगल पे जानवर हो सकता है, इसीलिए मैं ये लाठी लिए हूँ। ऑलराइट गाइस, तो अभी हम लोग अपने रास्ते पे जो चल चुके हैं, और इधर मुझे दिक्कत आ रही है सामने टॉर्च में, क्योंकि बहुत अंधेरा हो रही है। आपको मैं बताता हूँ सामने। तो अभी अपने जंगल पे जाते हैं। तो गाइस हम लोग बहुत जंगल तरफ आगे हैं, देख सकते हैं आप कितने इधर बहुत जंगल है और इधर भी बहुत जंगल है गाइस। तो हम लोग भाई कैमरे में कुछ दिख रहा है आपको? अरे यार कैमरे में क्यों नहीं दिखता यार कुछ भी चीज़ रात को, वाइट वाइट से यार। अरे यार इधर भाई ये क्या चीज़ है यार? वो ये क्या चीज़ है ये? भाई यार क्या चीज़ है? भाई भागते यार, भाई साथ में उधर था यार, कुछ था। तो गाइस अभी हम लोग इधर पर आ गए हैं अपने ये तरफ भाग कर, क्योंकि उधर साथ में कुछ था यार। आपको कैमरा में देखो, ये वीडियो एक बार क्लिप देखो। भाई यार क्या चीज़ है? तो भाई सभी हम लोग का मतलब डर लग रहा है, इसलिए हम लोग सुबह बताएंगे उस जगह पे जो दिखा उस जगह पर सुबह चलेंगे और नेक्स्ट वीडियो में आपको बताएंगे। तब तक बाय।